जी। और यहाँ भी लगा होगा फ्यूज ऑन। तो यहाँ पे जितने भी फ्यूज है चार्जर में तुरंत चेक करने हैं, ठीक है जी। यहाँ पे जो भी जीरो वैल्यू की रजिस्टर है, यहाँ पे कोई भी रजिस्टर आपका अगर उड़ा होगा यहाँ पे फ्यूज, तो आपका ये चार्जर काम नहीं करेगा। कहीं भी आपको जीरो वैल्यू का रजिस्टर दिखे, सब चेक करते रहना, कोई उड़ा नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। तो ये ड्राइवर सेक्शन है। यहाँ देखिए